अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम वालेकुम अस्सलाम। मैं अंजुम असद बात कर रही हूँ, वाइफ ऑफ अदनान असद फ्रॉम फ्लोरिडा, यूएसए। जी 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 जी, वाइफ ऑफ अदनान असद। अदनान असद। अच्छा अच्छा, जी जी। मिसेस अदनान असद जी। मेरा ये मैं आप लोगों को नहीं पता होगा, अदनान असद मेरा क्लास फेलो रहा है HSN में 10 साल। जी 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 बिल्कुल, हाँ माशाल्लाह। So I want to donate $100,000 for this flood relief. बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। बहुत लाख बहुत डॉलर, शुक्रिया जी। लाख डॉलर का मतलब आगे 22 हाँ 2.5 करोड़। हाँ, अदनान असद भी तो उसको आपको मैं बता दूं, वैसे FIA ने उसको फॉरेन फंडिंग के ऊपर भी बुला लिया, अदनान असद को। एक और केस हो गया।